हेलो फ्रेंड्स, आज मैं दिखा रही हूँ आपको एक स्पेशल पौधा जिसमें देखिए गुच्छों में फलियाँ लगी हुई है और शायद आप इसे पहचानते भी होंगे। इसे हम दाल बनाकर खाते भी हैं और ये बहुत ही अच्छी होती है, हेल्थ के लिए प्रोटीन से भरपूर होती है। तो आपने शायद इस पौधे को कभी देखा होगा, इन फलियों को। तो ये तुअर का पौधा है और इसी से हम तुअर की दाल बनाते हैं। देखिए, जब ये फलियाँ पूरी तरह से पक जाती है और ये सूखने लगती है, तब इसके बाद जो बीज निकलते हैं उनसे दाल बनाई जाती है। और अगर आप इसे इस तरह से ग्रीन थोड़ी सी और मैच्योर होने के बाद इसे सेक कर खाते हैं तो भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये इस तरह